हेलो दोस्तों, आज हम करेंगे एनिमल साउंड हंट जिसमें हम सीखेंगे कुछ एनिमल वर्ड्स जिनके साउंड्स थोड़े ट्रिकी होते हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहला एनिमल है आउल। इसे बोलते हैं आउल। नेक्स्ट एनिमल है एलिफेंट। इसे बोलते हैं एलिफेंट। जैसे बिग ग्रे एनिमल। रिपीट कीजिए एलिफेंट। अब आता है जिराफ। इसका साउंड है जिराफ। जैसे टॉल एनिमल विद अ लॉन्ग नेक। रिपीट कीजिए जिराफ। और ये है राइनोसरस। थोड़ा ट्रिकी साउंड है राइनोसरस। रिपीट कीजिए राइनोसरस। मजा आया ना? अब कल हम कुछ और नए वर्ड्स ट्राई करेंगे। तब तक कीप अपस्किलिंग, कीप ग्रोइंग।